अल्लाम नाज्रीन मबास्ख खान हूँ आप हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उम्मीद करता आप सब लोग ठीक होंगे? आज दिन एबिक के मकबरे पे। ये मकबरा कली में एबिक रोड पे वाक़ है मैं आपको इसकी थोड़ी शॉर्ट हिस्ट्री बता देता हूँ कि ग्यारह में तर्कस्तान में ये पैदा हुए थे और इनको बचपन में ही ऐजा गुलाम इनको फ़रोख़्त कर दिया था इनके जो पहले मालिक की आका थे उन्होंने इनकी तलीम तरबियत बहुत अच्छे तरीके से की थी लेकिन उनके वफात के बाद उनके बेटों ने इन्हें दोबारा से ऐजा ग़लम सील कर दिया था और जो उन्हें नेक्स्ट बंदे ने ख़रीदा था वो शहनशाह सुल्तान महमूद गौरी थे उन्होंने इसकी और तरबियत अच्छी की इसको अपने बाद में सिपा सलार बनाया और इन्होंने जो इसकी इंडियन आज का हमारा जो सब कंटीनेंट इलाक, इलाकों को जब सुल्तान महमूद गौरी ने फतह किया था तो उन्होंने यहाँ का इसको अपना हुक्मरान भी बनाया था और सुल्तान महमूद गौरी के वफात के बाद इन्होंने खुद को डेली का हुक्मरान डिक्लेयर किया था और जो हम हिस्ट्री में गुलामा बढ़ते हैं और इनका उन्होंने स्टार्ट जिसके जो पहले सुल्तान थे वो यही थे बाकी हमें आपको चल के इसके आगे मकबरे के अंदर की वीडियो दिखाते हैं ये इनकी एक शॉर्ट्स हिस्ट्री थी जो मैंने आपको बता दी है बाकी इनके बारे में जो इनके बचपन के इब्तः हालात हैं हमें उनके बारे में मज़दीद कोई डिटेल नहीं मिलती बस ये एक शार्टस हिस्ट्री थी जो मैंने आपको बता दी थी यहाँ एक चीज़ मैं और भी ऐड कर दूँ कि यहाँ हमारे जितने भी फ़ातिन आए थे मुसलमान हिंदुस्तान में उन्होंने यहाँ प्रॉपर अपनी हकूमतें नहीं बनाई थी यहाँ इलाक़े फ़तह करते थे और उसके बाद यहाँ पे चले जाते थे सुल्तान महमूद गौरी और कुतुबुद्दीन ऐबक ये पहले फातन थे जिन्होंने यहाँ पे अपनी एक हुकूमत का प्रॉपर सेटअप बनाया था और सुल्तान महमूद गजनवी हमेशा इनकी बहुत ज़्यादा कदर करते थे इसलिए जब उन्होंने हिंदुस्तान के इलाके फ़तेह किए थे तो वो इन्होंने इनको ही सौंप दिए थे जिनमें दिल्ली और अजमेर सबसे पहले हैं इसके अलावा भी गौरी और कुतुबुद्दीन ऐबक ने मिलकर बहुत सारे हिंदुस्तान के इलाके फतह किए थे जिनमें समाना मिराठ हांसी बनारस ग्वालियर गुजरात कलंजर मैबा ब्रामिया मुल्तान और लाहौर भी इन्होंने फतेह किए थे और बाद में सुल्तान महमूद नौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक के हवाले किया और उसके बाद ये वापस चले गए लेकिन यहाँ एक बार नोट करने वाली है कि ये अपने सारे मामलों में मुख्तार कुल थे लेकिन यह अपने सुल्तान के बहुत ज़्यादा वफ़ादार थे और उन्होंने हमेशा अपने लिए नायब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था ख़ुद बादशाह का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया था क्योंकि इनका ताल्लुक बेसिकली ये ग़ुलाम थे तो इनके बाद में जितने भी ये दस एक बादशाह थे इनको ख़ानदान है ग़ुम कहा जा, जाता है लेकिन वो एक तारीख में नाम मिला है लेकिन कुछ मरखिन इससे इख्तलाफ भी करते हैं कि ये गलत नाम है ये नाम ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि सिर्फ कुतुबुद्दीन ऐबक ही ग़ुलाम था इसके अलावा तो बाकी इनमें कोई भी ग़ुलाम नहीं था खैर सुल्तान शाबुद्दीन की इंतकाल के बाद उनका बल भतीजा था सुल्तान महमूद वो ताकत पर बैठा उसने जितनी भी उसकी गवर्नमेंट थी उसको दो हिस्सों में तकसीम किया था जो गज़नी एक इलाका था और एक उन्होंने हिंदुस्तान का था गज़नी वाला इलाका ताजुद्दीन जल्दोज़ को मिला था और जो हिंदुस्तान वाला था कुतुबुद्दीन ऐबक के हिस्से में आया था और इस तरह से वो शहनशाह हिंदुस्तान बन गए थे बाद में इन दोनों के दरमियान भी फिर जंगें हुई और उसमें से कुतुबुद्दीन ऐबक ने गजनी वापस ले लिया फिर उसने जो ताजे दिन जल्दोजे उसने जंग करके वो गजनी फिर आपस में वापस ले लिया एबेग के बारे में ये भी बड़ा मशहूर था कि बहुत दरिया दिल था ये हमेशा अपनी फरामानी की वजह से कि ये बहुत ज़्यादा दौलत अपने जो रियायत थी उनमें हमेशा से ये लुटाता रहा था अब इनकी जो डेथ है उसके बारे में हम थोड़ा सा देख देख लेते हैं इनकी डेथ के बारे में भी डिफरेंट आ रहा है कि एक चीज़ पर तो ये सारे मौरखीन हमारे वो उस पर एग्रीड हैं कि इनकी जो मौत है वो चौगान खेलते हुए घोड़े घोड़े से गिर के हुई थी और कुछ लोग इसको साजिश कहते हैं चौगान बेसिकली एक पोलो टाइप का जो हमारी मॉडर्न है उसका एक किस्म का खेल है अब कुछ मौरखी लिखते हैं कि जैसे वो घोड़े घोड़े से गिरे थे तो उनका जो जीन थी घोड़े की उसके ऊपर वो उनके सीने में पेवास्तव क्योंकि उसके ऊपर जाके गिरे थे और इस तरह उनकी डेथ हो गई थी और कुछ लोग इसको कहते हैं कि ये एक हादसा था और कुछ लोग जो हमारे बाद मौरखी हैं वो सुल्तान को शहीद भी लिखते हैं चलिए जब एबिक की वफात हुई थी तो सुल्तान अल अल्तमस ने उनकी वफात के बाद ये इनका मकबरा जो है वो तमीर करवाया था और बादशाह अकबर तक कुछ मौरखी इसको ज़िक्र करते रहे और कुछ इसको स्किप करते रहे बहरल जी ये मकबरा भी अब बाकी हर जगह की तरह बहर के इन्वाडर से नहीं महफूज़ हुआ था तारीख़ में अब अगर हम पढ़ें तो लिखा जाता है कि यह मकबरा मंगोलों के हाथों में बहुत ज़्यादा तबाह बर्बाद हुआ और शायद सुल्तान फिरोज तगलों पर मुबारक शाह के दौर में बाद में इसकी मरम्मत भी करवाई गई थी लेकिन तमीर के तकरीबन कोई चार साल बाद अकबरी दौर का जो मारक है अब्दुल कादिर बरीयानी उन्होंने भी इस मकबरे का अपनी एक जिक्र किया है कि यहाँ पंजाब के लोग बहुत ज़्यादा वहाँ पे जाते हैं उनके मज़ार के ऊपर बहर हर एक ने अपने हिसाब से लिखा है और एज़ यूजल जो हमारा सिख एम्पायर थी उसमें वो भी इस मकबरे के लिए कोई अच्छी नवीद नहीं लाया इस दौरान भी इनकी जो सारी संग मरमर थी और बाकी जितनी भी सारी चीज़ें थीं वो यहाँ से निकाल के अमृतसर साहब रवाना कर दी थी डिफरेंट आ रहा है इनके जो uh, मकबरे के बाद में रीबिल्डिंग हुई थी पाकिस्तान बनने के बाद या और नाइन्टीज़ की सेंचुरी में कि ये किस तरह से है अब यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा क्रेडिट जाता है इनके मकबरे की रेनोवेशन में तो ब्रिटिशर्स को जाता है अगर तब ब्रिटिश एम्पायर या जो ईस्ट इंडिया कंपनी या ब्रिटिश की जो गवर्नमेंट थी वो इसके ऊपर स्टेप ना लेते तो आज खैर हमें इसका पता भी ना चलता था कि इसकी हम भूल जाते कि क्योंकि वक्त के साथ साथ सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती है और दूसरा इनका जो उन्नीस में मकबरे की दोबारा रिनोवेशन हुई थी ये कयाम पाकिस्तान के बाद ये जो बेसिकली जिस जगह पर इनका मकबरा ये एक हिंदू की ज़मीन थी ये बाद में वहाँ के एक मुसलमानों ने ली गई ले ली ले ले थी लेकिन कब्र की धनती में हम मुसलमान भी बिल्कुल बराबर के हिस्सेदार हैं हम भी किसी के ऊपर किसी से कम नहीं है अब ईवन के हमारे अपने मुसलमानों ने ये कब्र बिटा के इसके ऊपर घर बना दिया था ये हाल है जो हम लोग करते हैं खैर बाद में पाकिस्तान बनने के बाद ये भी प्रोफेसर शुजाद्दीन ने तजवीज़ी के इनका यहाँ से निकाल के बॉडी जो वो जहांगीर के साथ दफन कर दीजिए लेकिन बाद में उसके ऊपर अमल ना हो सका और पाकिस्तान बनने के बाद सरदार अब्दालब नशिस्त ने भी अपना बहुत ज़्यादा इसमें कंट्रीब्यूट किया था इस मकबरे की रिनोवेशन में जो जिस घर में उनको डाउट था कि यहाँ उनका मकबरा है वहाँ पे उन्होंने इसका दोबारा से रिकन्स्ट्रक्शन करवाई थी दोबारा से इसका सारा नक्शा बनवाया और ये दोबारा से जो आज स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये सरदार रब्दु रब की बनी हुई है बहरल ये मकबरा के उन्होंने हाथों में एक छोटा सा बाग भी बनवाया था अभी ये अपनी थोड़ी सी अंदर वाली साइड जो मकबरे को बेहतर हालत में लेकिन इसके बाहर की जो साइड है वो अभी भी बहुत ज़्यादा अपनी ख़स्ताहाली का शिकार होती जा रही हैं एक तो ये मकबरा इतनी गुंजान आबाद जगह पर मौजूद है कि यहाँ लोगों को पता भी नहीं है कि ये मकबरा किसका है तो मैं यहाँ अगेन जैसे मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग खुद ऐसी जगहों को विज़िट करें और अपने बच्चों को लेके जाएं जाएँ ताकि उनको पता चले कि हमारी हिस्ट्री क्या है ये कौन थे इनका क्या किरदार था क्योंकि जो कमें अपने माजी को भूल जाती हैं तो तारीख को फिर उनके फ्यूचर से कोई सरोकार नहीं होता कि अगर आप माजी भूल गए तो फिर आपको फ्यूचर में भी याद रखने का किसी को कोई हक़ नहीं है आप लाजमी इस तरह की साइट्स को विज़िट किया करें और गवर्नमेंट को भी मजीद स्टेप्स उठाने चाहिए कि इनके जो रेनोवेशन है और जो इनकी हिफाजत है उसके ऊपर गर्मेंट बहुत ज़्यादा काम करे अब तक के लिए इतना ही अपना और अपने प्यारों का अपने घर वालों का ख्याल रखेगा और अपने इस चैनल का भी ख्याल रखेगा और हमारी हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और दूसरा लास्ट में अरशद शरीफ की मगफरत के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा आज उनकी तदफीन हो चुकी है उनका जनाजा इस्लामाद में फैसला बच्चों दो बजे अदा किया गया था और उनको एच एन अलेवन कब्रस्तान में पर्द खाक कर दिया गया है अब तक इतना ही अल्लाह हाफ